दोस्तों ये बंदा स्कूटी से आता है और रोड के किनारे पड़े आईफोन के डिब्बे को उठाता है तो उसे लगता है कि इसमें आईफोन होगा, लेकिन उसमें कुछ भी नहीं होता है। तो उसे फेंक कर जैसे ही आगे बढ़ता है तो उसे एक कार्टून में ढेर सारे आईफोन दिखाई देता है। तो वह एक आईफोन को निकाल कर चेक करता है और चारों तरफ देखने के बाद सभी कार्टून को लेकर घर चला जाता है। घर पर ले जाकर सभी आईफोन को पलट कर एक एक डिब्बे को चेक करता है। पहले डिब्बे में टूटा हुआ आईफोन निकलता है और जब इस डिब्बे को खोला गया तो ये क्या निकला यार, आईफोन के डिब्बे में भला ये कौन रखता है। फिर वो आदमी सभी फोन को रिपेयर करता है और ले जाकर मार्केट में उसे अच्छे दामों पर बेच देता है और ऐसा करके ये बंदा लाखों रुपए कमा रहा है।